भाई जब से ये मूवी आई तब से क्या इमोशनल ड्रामा चालू हो गया, पूरा रील पर मातम छाया हुआ है। सच बताओ ये मूवी क्या, मैंने ट्रेलर भी नहीं देखा और फिर भी मुझे इतना घटिया मूवी लगती है कि यार मतलब कुछ कहानी ही नहीं है। अगर आज की जनरेशन टिकट कटाकर पॉपकॉर्न लेकर घुस जाती है थिएटर में, लास्ट में रोते रोते निकलेंगे भाई कितनी अच्छी मूवी थी, रोना आ गया है। भाई 146 देश में अपना भारत हैप्पीनेस के मामले में 126वें नंबर पे आता है। और इसका कारण यही है कि जनरेशन ऐसी मूवी देखने के बजाय ऐसी मूवी देखती है जो कि एकदम बेकार है। बेकार है भैया, मैं तो टूट गया। भगत सिंह और चंद्रशेखर आजाद को सिर्फ स्टेटस के थ्रू याद किया जाता है। कैसे भी पता लग गया आज कुछ है, एक स्टेटस लगाए काम खत्म।